अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज है 17 अगस्त 2024 और मंगल का रोज़ शाम मगरिब के बाद हमारे शहर दाजल में अल्हम्दुलिल्लाह हल्की सी बूंदाबांदी और बारिश का सिलसिला शुरू हो चुका है। तो ठंडी ठंडी हवाएं चलने से मौसम इंतहाई खुशगवार हो गया है। आइए आपको यहाँ अपने शहर दाजल के लाइव मनाज़र दिखाते हैं। ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बारिश के बाद जो ठंडी हवा के झोंके हैं इंतहाई मज़ा आ रहा है। दोस्तों इस वक्त मैं मगरिब के बाद अपने शहर दाजल में हड़ांद रोड से गुज़र रहा हूँ, अपने घर जा रहा हूँ। बुल्ले की बेकरी के साथ लाइव मनाज़र हैं। बारिश के बाद बहुत ही खूबसूरत और हसीन मंज़र, ठंडी ठंडी हवाओं के झोंके। जी तो दोस्तों आप भी शेयर कीजिएगा कि आज की डेट 17 अगस्त 2024 मंगल के रोज़ आपके शहरों में बारिश की क्या पोजीशन रही है। तो उम्मीद है हमारी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो इंशाल्लाह मिलते हैं बहुत जल्द एक नई वीडियो के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।